बरस चारि दस विपिन बसे करि पितु बचन प्रमाण। आए पाए पुनि देखे हऊँ मनुजन करसि मलान। लखन श्री रामचंद्र की जय। 14 वर्ष वन में रहकर पिताजी के वचन को प्रमाणित कर फिर लौटकर तेरे चरणों का दर्शन करूंगा। तू मन को मिलान दुखी न कर। बचन विनीत मधुर रघुबर के सर सम लगे। मातुर कर के सहम सुख सुन शीतल बानी। जिम जवास पर पावस पानी। रघुकुल में श्रेष्ठ श्री रामचंद्र जी के ये बहुत ही नम्र और मीठे वचन माता को हृदय में बाण के समान लगे और कसकने लगे। उस शीतल वाणी को सुनकर कौशल्या वैसे ही सहम कर सूख गई जैसे बरसात का पानी पड़ने से जवा सा सूख जाता है। कही न जाए कछु हृदय विषादु। मनहु मृगी सुन के हरिनादु। नयन सजल तन थर थर कापी। माजहि खाए मीन जनु मापी। हृदय का विषाद कुछ कहा नहीं जाता। मानो सिंह की गर्जना सुनकर हिरनी विकल हो गई हो। नेत्रों में जल भर आया। शरीर थर थर कांपने लगा। मानो मछली मांझा खाकर बदहवास हो गई हो। धारी धीरज सुत बदन निहारी। गद गद बचन कहति महतारी। तात पिता ही तुम प्राण प्यारी। देखी मुदित नित चरित तुम्हारी। धीरज धरकर पुत्र का मुख देखकर माता गदगद वचन कहने लगी। हे तात, तुम तो पिता को प्राणों के समान प्रिय हो। तुम्हारे चरित्रों को देखकर वे नित्य प्रसन्न होते थे। राजुदैन कहो शुभ दिन साधा। कहो जान बन के ही अपराधा। तात सुनावहु मोहि निदानु। को दिन कर कुल भयो कृशानु। राज देने के लिए उन्होंने ही शुभ दिन सूदवाया था। फिर अब किस अपराध से वन को कह दिया। हे तात, मुझे इसका कारण सुनाओ। सूर्यवंश को जलाने के लिए अग्नि कौन हो गया। निरख राम रुख सचिव सुत। कारण कहो बुझाए। सुनि प्रसंग रहे मूक जिमे। दशा बरन नहीं जाए। लखन श्री रामचंद्र की जय। तब श्री रामचंद्र जी का रुख देखकर मंत्री के पुत्र ने सब कारण समझा कर कहा। उस प्रसंग को सुनकर वे गूंगी जैसी चुप रह गईं। उनकी दशा का वर्णन नहीं किया जा सकता। राखी न सकहि न कह सके जाहू। दोहि भांति और दारुण दाहू। लिखित सुधा कर गा लिखे राहू। विधि गति बाम सदा सब काहू। ना रख ही सकती हैं ना यह कह सकती हैं कि वन चले जाओ। दोनों ही प्रकार से हृदय में बड़ा भारी संताप हो रहा है। विधाता की चाल सदा सबके लिए टेढ़ी होती है। लिखने लगे चंद्रमा और लिख गया राहु। धर्म स्नेह ओ भय मति घेरी। भय गति सांप छछुंदरी केरी। राखो सुतहि करो अनुरोधु। धर्म जाए अरु बंधु विरोधु। धर्म और स्नेह दोनों ने कौशल्या जी की बुद्धि को घेर लिया। उनकी दशा सांप छछूंदर की सी हो गई। वे सोचने लगी कि यदि मैं अनुरोध हट करके पुत्र को रख लेती हूँ तो धर्म जाता है और भाइयों में विरोध होता है। कहाँ जाने बन जो बड़े हानि। संकट सोच बेबस भई रानी। बहुर समुझती धर्म सयानी। राम भरत दुई सुत समझानी। और यदि बन जाने को कहती हूँ तो बड़ी हानि होती है। इस प्रकार के धर्म संकट में पड़कर रानी विशेष रूप से सोच के बस हो गईं। फिर बुद्धिमती कौशल्या जी स्त्री धर्म को समझकर और राम तथा भरत दोनों पुत्रों को समान जानकर सरल स्वभाव राम महतारी। बोली बचन धीर धरि भारी। तात जाऊं बल कीन्हूं नीका। पितु आयसु सब धर्मक टीका।
सरल स्वभाव वाली श्री रामचंद्र जी की माता बड़ी धीरज धर करके वचन बोली, हे तात, मैं बलहारी जाती हूँ। तुमने अच्छा किया, पिता की आज्ञा का पालन करना ही सभी धर्मों में शिरोमणि धर्म है। राजुदैन कहे कीन बन मोहिन सु दुख ले, तुम्हें बिन भारतहि भूपतहि प्रजहि प्रखंड कलेश। लखन श्री रामचंद्र की जय। राज्य देने को कहकर वन दे दिया, उसका मुझे लेस मात्र भी दुख नहीं है। तुम्हारे बिना भरत को, महाराज को और प्रजा को भारी क्लेश होगा। जो केवल पितु आय सुताता, तो जन जाहु जानि बड़ी माता। जो पितु मातु कहो बन जाना, तो कानन सत्य अवध समाना। हे तात, यदि केवल पिताजी की ही आज्ञा हो तो माता को पिता से बड़ी जानकर वन को मत जाओ, किंतु यदि माता पिता दोनों ने बन जाने को कहा हो तो वन तुम्हारे लिए सैकड़ों अयोध्या के समान है। कैकेयी माता और पिता ने कहा है, श्री राम। पितु बन देव मातु बन देवी, खग मृग चरण सरू रहो सेवी। अंत हो चेतन पहि बन वासु, भय बिलो कही हो हरासु। वन के देवता तुम्हारे पिता होंगे और वन देवियां माता होंगी। वहाँ के पशु पक्षी तुम्हारे चरण कमलों के सेवक होंगे। राजा के लिए अंत में तो वनवास करना उचित ही है। केवल तुम्हारी अवस्था देखकर हृदय में दुख होता है। बड़े भागी बनो अवध अभागी, जो रघुवंश तिलक तुम त्यागी। जो सुत कहो संग मोहि लेहु, तुम्हारे हृदय हो ये संदेहु। हे रघुवंश के तिलक, वन बड़ा भागमान है और यह अवध अभागी है जिसे तुमने त्याग दिया। हे पुत्र, यदि मैं कहूँ कि मुझे भी साथ ले चलो तो तुम्हारे हृदय में संदेह होगा। पूत परम प्रिय तुम सब ही के, प्राण प्राण के जीवन जी के। तै तुम कहो मातु बन जाऊं, मैं सुनि बचन बैठी पछताऊं। हे पुत्र, तुम सभी के परम प्रिय हो, प्राणों के प्राण और हृदय के जीवन हो। वही तुम कहते हो कि माता मैं वन को जाऊं, और मैं तुम्हारे वचनों को सुनकर बैठी पछताती हूँ। यह विचार नहीं करो हठ, झूठ स्नेह बढ़ाए। मान मातु कर नाथ बले, सुरत बिसर जन जाए। लखन श्री रामचंद्र की जय। उमापति महादेव की जय। पवन सुत हनुमान की जय। गोसाई तुलसीदास की जय।